अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू यज़दान द डॉग ट्रेनर। आज हम एक नए टॉपिक लाए हैं। एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई थी। ये वाली मुर्गी घूम रही है, मेरी इस मुर्गी को जो है वो ज़ुकाम और छींकें आ रही थी। पूरा यूट्यूब छान मारा, उन्होंने कुछ हेल्प दी, तो मैंने सोचा आपके लिए भी कुछ हेल्प कर दूं। जो मेरा अपना जो नज़रिया है उसमें यह है कि सबसे पहले आपने इनको सब्ज़ियों पे ध्यान देना कि अभी ये शाम की खुराक है, ठीक है। तो इसमें आपने टमाटर जो हैं उस मिक़दार में देने हैं जिस मिक़दार में आपकी जो हैं वो मुर्गियां हैं। तो और जो है वो अगर आपकी मुर्गी अंडा नहीं दे रही या सुस्त है तो फिर आपने जो है पाउडर मिलता है उनकी जो एनिमल शॉप से, जो उनकी जो है वो खुराक बेचते हैं उनसे, तो एक चुटकी इसमें मिला देना है 1 लीटर पानी में, या उससे ज़्यादा भी हो सकता है। इससे उनको मोशन हो सकते हैं लेकिन कोई मसला नहीं, भूख ज़्यादा लगेगी। तो बैक टू द डिज़ीज़ वाले टॉपिक पे आते हैं हम। तो उस पर क्या होता है, अब ये देखिए, ये मुर्गी रोज़ अंडा देती है माशाल्लाह से, लेकिन इसको हो गया है जैसे कि ज़ुकाम और जो है वो खांसी या छींके बोल सकते हैं। तो इसकी वजह से 3 और को हुआ, 3 तो रिकवर हो गई। अब इनकी खुराक के लिए जो है वो मैंने एक चीज़ की है। देखिए, सबसे पहले आपने लेनी है प्याज, ठीक है। प्याज हो गई, अदरक हो गई, लहसुन हो गया। आपने इन चीज़ों को मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने प्याज लेनी है। ये एक ही है क्योंकि अभी एक बच गई है, क्योंकि कल मैंने इनको तकरीबन 2 किलो में खिला चुका हूँ, ठीक है। तो ये एक चीज़, ये दूसरी चीज़ आपने लहसुन लेनी है, तीसरी चीज़ अदरक हल्की सी काट लें मसला नहीं, और टमाटर। और आपने बॉयल्ड चावल लेने हैं जिसके अंदर आपने काली साबित मिर्च जो है वो आपने गीली करके उसके बाद आपने पीसना है, और उस बॉयल्ड चावल जो है उसके अंदर मिक्स करनी है ये तीनों चीज़ें, और ये चारों चीज़ें। और 5वीं चीज़ जो होगी वो काली मिर्च होगी, ठीक है। इससे क्या होता है कि इनकी जो भी बीमारी होगी, इनका इम्यून सिस्टम बूस्ट होगा और वो उस चीज़ को रिकवर करने में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा और जल्दी रिकवर हो जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आज की जो है वो खांसी और छींके कम है माशाल्लाह से। और कोशिश कीजिए, टिप आपके लिए, जब आपने ये महसूस कर लिया या आपने देख लिया कि ये छींक रही है या फिर खांस रही है, तो आपने सबसे पहली फ़ुर्सत में उसको अलग कर देना है। जब आप अलग कर देंगे तो एक उसको आपने आइडेंटिफाई करने में, क्योंकि बहुत सारी एक जैसी होती हैं, पहचान में नहीं आती है, लेकिन जो ओनर होता है उसको पता चल जाता है, ठीक है। उसको भी कभी कभी मुश्किलात आती हैं, तो अगर आप छींकते हुए देखें तो फ़ौरन से अलग कर दें। अच्छा, लूसन जब भी दें इनको काइंडली धोकर दें, जैसे कि मैंने दी है। उससे क्या होता है, क्योंकि लूसन पे होता है स्प्रे, खेतों में किसान स्प्रे करते हैं वगैरह वगैरह, जिससे बकरी भी मर सकती है, तो फिर मुर्गी क्या चीज़ है, मुर्गी मर सकती है। तो आपने ये चीज़ करके देनी है। मैं ये काट के इनको दूंगा और फिर आपको मैं वीडियो शेयर करता हूँ, ठीक है। तो पसंद आता है, इतना लजीज होता है कि ये कुछ भी कर सकते हैं। देखें, अभी भी आई हुई है। लहसुन, मैं इसको इसलिए अभी फ़िलहाल खाने दे रहा हूँ क्योंकि इसी को ही जो है वो एक बीमारी लगी हुई है। बुखार तो नहीं कह सकते इसको, छींकें और जो है वो खांसी लगी हुई है। ये काट लेनी है, लेकिन ये बड़े टुकड़े, इनको और मज़ीद आपने छोटा करना है, ठीक है। खानी होगी तो खा लेगी, अमूमन ज़्यादातर नहीं खाती हैं, ये पीस के दी जाती है, लेकिन कभी कभी ये खा भी लेती हैं, ठीक है।
फ्रेंड्स ये रेडी है, लेकिन इसको 2 ग्रुप्स में इनको जो है वो हमने डिवाइड करना है, क्योंकि ये आपस में लड़ती हैं खाते हुए। एक तो चीज़ ये कर देते हैं, दूसरी चीज़ यहाँ कर देते हैं। तो दोस्तों इनको बहुत ज़्यादा ही पसंद आती हैं ये चीज़ें, तो इनको तकरीबन आपने 1 वीक खिलानी है इंशाल्लाह। अगर उसके बाद भी ये ना चीज़ ख़त्म हो, वैसे तो पहली बात घबराने वाली चीज़ नहीं है, लेकिन जब तक ये सब्ज़ियां खा रही हैं, अगर प्याज खा रही हैं तो समझ लें कि फ़िट हैं फ़िलहाल, लेकिन ये चीज़ जाएगी नहीं जब तक आप इसका प्रॉपर इलाज नहीं करेंगे, और ये बाकियों को भी हो सकती है। तो भलाई इसी में है कि जैसे ही पहली बार में ही आप फर्स्ट अटैम्प्ट में ही आपने जो है इनका इलाज करना शुरू कर देना है। ये 1 हफ़्ते तक मैं भी ट्राई कर रहा हूँ, आप लोग भी कीजिएगा। अगर नहीं हुआ बिलफर्ज तो हम इस पे एक न्यू वीडियो बनाएंगे, लेकिन इससे काफ़ी फ़ायदा हुआ।